केवल तेज दिमाग वाले ही बता पाएंगे। ये विराट कोहली वाले केक के कलर ध्यान से देखो, और अब इस मोटू पतलू वाले केक के कलर को ध्यान से देखो, और अब इस लखा वाले केक के कलर को भी ध्यान से देखो। और अब बताओ अपने कौन से विराट कोहली वाले केक के कलर को देखा था। आपने इस वाले विराट कोहली वाले केक के कलर को देखा था। जिनका सही था सिर्फ वही लाइक करेंगे। और अब बताओ आपने कौन से मोटू पतलू वाले केक के कलर को देखा था। आपने इस डी वाले केक के कलर को देखा था। जिनका सही था सिर्फ वही सब्सक्राइब करेंगे। और अब कमेंट करके बताओ आपने कौन से लखा वाले केक के कलर को देखा था।